तो भाई आज कार्रवाई कराइए ना, उठाओ अपनी क्राइम ब्रांच की लंबाई। इस समय की दोस्तों बड़ी खबर में लेकर आपको मौजूद हूं और अभी हम बाहर है कुछ पर्सनल काम से। लेकिन जो खबर आज है मेरठ की खबर है, बड़ी खबर है। गिरफ्तारी हुई है, बीएसपी सुप्रीमो का ट्वीट आया, चंद्रशेखर आजाद का दौरा हुआ है। पूरी अपडेट हम एक एक करके आपको विस्तार पूर्वक बताएंगे और पूरी घटना कैसे हुई है, पूरे घटनाक्रम को लेकर इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने का हम प्रयास करेंगे। और गुजारिश आपसे करेंगे, अगर आप चैनल पर पहली बार हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और वीडियो को शेयर करिए। वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं, पूरी खबर पर अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में आप जरूर हमको बताइएगा। तो आइए हम आपको अपडेट बताने का प्रयास करते हैं, क्या कुछ पूरा मामला था और सुप्रीमो का ट्वीट कैसे आया और उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद का दौरा कैसे हुआ। आप जानते हैं मेरठ में एक घटना हुई है दोस्तों, और वो घटना मेरठ के कपसाड़ गांव की है। एक शेड्यूल कास्ट की महिला और उसके बच्चे दोनों जा रहे थे अपने जीवन यापन करने के लिए, कुछ पैसों के लिए एक खेत में गन्ने के छिलाई करने के लिए। और उसके बाद जब वो रास्ते में घर से निकलते हैं गन्ने के खेत में जाने के लिए, छिलाई करने के लिए, ताकि कुछ पैसा मिले, अपने परिवार को चला सकें, अपना जीवन यापन कर सकें। लेकिन आप सोचिए कि भारत में आजकल लगातार एट्रोसिटी के मामले इस तरीके से बढ़ते जा रहे हैं। तो लोग जा रहे थे गन्ने के खेत में सिलाई करने के लिए, तो कुछ मनबड़ दबंग और दुष्ट टाइप के, दुष्ट मानसिकता रखने वाले लोग आए और बच्चे के साथ छेड़छाड़ करने लगे। तो महिला जब विरोध की, माँ ने जब विरोध किया, तो माँ को दोस्तों धारदार हथियार से मारा गया और उसके बाद चोट गंभीर आई। और वहीं महिला के सामने ही बच्ची को अगवा किया गया, अपहरण किया गया, अपने कब्जे में उन तुच्छ मानसिकता के लोगों ने लिया। और उसके बाद महिला का इलाज करने के लिए महिला को भेजा गया हॉस्पिटल में। इलाज के दौरान महिला की डेथ हो जाती है। अब यहीं से दोस्तों जैसे बात पूरे देश में वायरल होती है, खबर पूरे देश में वायरल होती है, लोगों को पता चलता है, तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी का ट्वीट आता है। और ट्वीट दोस्तों बीएसपी सुप्रीमो का आता है, यूपी में मेरठ के सरधना थाना के अंतर्गत दलित मां की हुई हत्या तथा बेटे के अपहरण की ताज़ा घटना अति दुखद, शर्मनाक एवं चिंतनीय है। महिलाओं की इज्जत आबरू से खिलवाड़ और फिर हत्या आदि घटनाओं को सरकार यूपी गंभीरता से ले, दोषियों के खिलाफ तत्काल सख्त कार्रवाई करे ताकि आपराधिक तत्वों को ऐसे घृणित कार्यों से आगे रोका जा सके। सरकार खासकर महिला सुरक्षा के मामले में समुचित ध्यान दे। तो ऐसे में बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी का ट्वीट आता है। अपराधियों को कहीं न कहीं उन्होंने कहा कि तत्काल कार्रवाई होनी चाहिए और सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। जो सरकार कहती है बुलडोजर चल जाएगा माफियाओं के घर पर, गुंडा प्रदेश छोड़कर भाग चुके हैं, लेकिन एक गुंडा कहाँ प्रदेश छोड़कर भाग चुके हैं, सवाल ये है। तो कैसे इस तरीके से घटनाएं, इतनी बड़ी घटनाएं हो रही हैं कि माँ के सामने बेटी को छेड़ा जा रहा है, माँ विरोध कर रही है तो माँ को धारदार हथियार से मारा जा रहा है, उसके बाद माँ की मृत्यु हो जा रही है। तो बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी का अमूमन आप ट्वीट जब देखते हैं किसी भी घटना पर आता है, तो जो आरोपी होता है, जो तुच्छ मानसिकता के लोग होते हैं, जिन्होंने घटनाक्रम को अंजाम दिया होता है, तो ऐसे लोगों की गिरफ्तारी हो जाती है। तो इसके बाद दोस्तों क्या होता है, बीएसपी सुप्रीमो का ट्वीट आता है, तो चंद्रशेखर आज़ाद का ट्वीट आता है, अखिलेश यादव का ट्वीट आता है, और उसके बाद तमाम जो पॉलिटिकल पार्टी हैं उनका ट्वीट आने लगता है और लोग मुलाकात करने का प्रयास भी करते हैं। तो बीएसपी के जो मेरठ के प्रभारी लोग थे, वो लोग पीड़ित परिवार के घर तक पहुंचे, पीड़ित परिवार से बातचीत किया लोगों ने और पुलिस प्रशासन को चेताया कि अगर आप कार्रवाई नहीं करेंगे तो बहुजन समाज पार्टी शांत नहीं रहने वाली है, चुप नहीं बैठने वाली है, नहीं तो तत्काल आप लोग गिरफ्तारी करिए। हमारी नेता का ट्वीट भी आ चुका है, बहन जी का। उसके बाद पुलिस प्रशासन अल्टीमेटम देती है, आश्वासन देती है कि जरूर कार्रवाई होगी और जो भी दोषी होगा उसके ऊपर सख्त कार्रवाई कानूनी की जाएगी। और उसके बाद दोस्तों चंद्रशेखर आज़ाद पीड़ित परिवार से लाइव वीडियो कॉलिंग पर बात करते हैं और उन्होंने आश्वासन दिया कि हम आपके साथ हैं। तो लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद पीड़ित परिवार से मुलाकात करने के लिए पीड़ित परिवार के घर जाना चाहते थे, लेकिन मेरठ और गाजीपुर का जो बॉर्डर है, वहाँ के जो टोल प्लाजा है, चंद्रशेखर आज़ाद को रोकने का इतना बड़ा प्रयास किया गया। भारी पीएससी, पुलिस फोर्स, एसपी, तमाम लोगों को टोल प्लाजा पर तैनात किया गया। उसके बाद चंद्रशेखर आज़ाद को रोकने का पूरा प्रयास किया गया और चंद्रशेखर आज़ाद दोस्तों उनको रोकने का पूरा प्रयास किया गया। और वहीं जब टोल प्लाजा पर उनको रोकने का पूरा प्रयास जारी रहा तो पुलिस प्रशासन लगातार चंद्रशेखर आज़ाद को रोकने का प्रयास कर रही थी। और वहीं तो चंद्रशेखर आज़ाद ने भी ठान लिया था कि जो मेरठ के कपसाड़ गांव में जो घटना हुई है उसको लेकर हम
पीड़ित परिवार के साथ रहेंगे और जाएंगे जरूर। लेकिन पुलिस प्रशासन उनको रोकने का पूरा प्रयास करे थे, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद आप समझिए कि मेन हाईवे रोड पे पैदल दौड़ रहे थे। तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूँ स्क्रीन पर। मेन रोड पर, हाईवे पर, एनएच रोड पर चंद्रशेखर आज़ाद पैदल दौड़ रहे थे। कार्यकर्ता उनको बाइक से ड्रॉप कर रहे थे, कार्यकर्ता उनको 4 व्हीलर से ड्रॉप कर रहे थे। तो ऐसे में पुलिस प्रशासन, एसपी, डीएम वहाँ के और एसडीएम, तमाम पुलिस फोर्स, पीएससी के जवान तैनात थे। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद सभी के चंगुल से छूटकर किसी कहीं 4 व्हीलर, कहीं बाइक से निकलते हुए 10, 15, 20 किलोमीटर का सफर उन्होंने तय किया और तकरीबन पूरे दिन इस तरीके से सिलसिला चलता रहा। तमाम मीडिया कर्मी रहे, वहाँ के पुलिस प्रशासन ने तमाम मीडिया कर्मी को भी कहीं न कहीं रिपोर्टिंग करने से रोकने का प्रयास किया। पूरे देश में तस्वीरें वायरल, खबरें वायरल चल रही हैं। और आप समझिए कि लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद ने थक नहीं माना, हार नहीं माना और शाम होते होते दोस्तों 10 तारीख को आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया। 2 दिन बाद गिरफ्तार लगभग किया गया। बीएसपी सुप्रीमो का ट्वीट आया, पुलिस उसकी आरोपी की पारस राजपूत की गिरफ्तारी हुई और सहारनपुर से गिरफ्तारी हुई है। गिरफ्तारी होने के दौरान अब दोनों को जो अपहरण किया था उस लड़की का लड़की भी बरामद हुई है और जो आरोपी है जिसका नाम पारस राजपूत है वो भी पुलिस के कहीं न कहीं चंगुल में दोनों लोग हैं। अब पुलिस प्रशासन जांच पड़ताल करेगी, पूछताछ करेगी, क्या कुछ पूरा मामला था, कैसे घटना हुई है, क्या कुछ हुआ है। इस पर जो भी रिपोर्ट आएगी हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद देर रात लाइव आकर उन्होंने कहा अब दोनों को पुलिस ने अपने हिरासत में लिया है। लेकिन पुलिस अपने हिरासत में ली है, अब कहीं न कहीं केस को डाइवर्ट करने का प्रयास किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों पूरी घटनाक्रम पर लगातार तमाम नेताओं ने दमखम दिखाया और आरोपी की गिरफ्तारी हुई। अब सवाल खड़े होते हैं, जिस प्रदेश में डबल इंजन की सरकार चल रही, बुलडोजर की सरकार चल रही है, अपराधियों के घरों पर तुरंत तत्काल बुलडोजर चल जाता है। चाहे बहुत सारी खबरें आपने देखी होगी जिसके पास अमूमन खाने के लिए खर्चे नहीं होते हैं, उनके घर में अनाज नहीं होता, ऐसे ऐसे लोगों के घर पर भी बुलडोजर उत्तर प्रदेश सरकार का चला है। लेकिन सवाल अभी खड़े हो रहे हैं, क्या ऐसे अपराधियों के घर पर बुलडोजर चलेगा? दोस्तों इतने बड़े घटनाक्रम को अंजाम दिया गया है। आप समझिए कि माँ की हत्या हो गई, मृत्यु हो गई, डेथ हो गया और बच्ची को अपहरण बच्ची का हुआ और 2 दिन लगभग बाद पुलिस प्रशासन कामयाबी हासिल करती है। लेकिन पुलिस प्रशासन जिस तरीके से नेताओं को रोक रही है, मिलने नहीं दे रही परिवार से, दोस्तों कहीं न कहीं ये सवाल खड़े होते हैं, क्या अब संविधान का जो लोगों को राइट है, क्या उस राइट को पुलिस प्रशासन लोगों को यूज नहीं करने दे रही है? संविधान कहता है राइट टू एक्सप्रेशन, आर्टिकल 19 सबको इजाज़त देता है, लेकिन लोगों को बोलने तक नहीं दिया जा रहा है, पीड़ित परिवार से मिलने तक नहीं दिया जा रहा है। तो दोस्तों पूरी अपडेट यही है कि अब आरोपी गिरफ्तार हो गया है। लेकिन लोग आरोप विपक्ष के नेता लगा रहे, चंद्रशेखर आज़ाद ने भी कहा कि कहीं न कहीं केस को डाइवर्ट भी किया जा सकता है, घुमाया भी जा सकता है। तत्काल अब कार्रवाई तो हुई, लेकिन बुलडोजर चलेगा कि नहीं चलेगा, पूरी अपडेट हम आपको बताएंगे आगे जो भी खबर आएगी। पूरी घटनाक्रम पर आप क्या कुछ सोचते हैं? और बहुजन समाज पार्टी के लोगों ने दोस्तों डट कर पुलिस का सामना किया, चंद्रशेखर ने सामना किया और बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारी हालांकि कामयाबी हासिल किए कि पीड़ित परिवार के घर तक वो लोग मौजूद रहें। तो पूरी घटना पर आपका क्या राय है, आप क्या कुछ सोचते हैं, हमको बताइएगा। लगातार हम आपके लिए ऐसी अपडेट लेकर आने का प्रयास करेंगे। हालांकि अभी हम कुछ समय के लिए बाहर हैं और रिपोर्ट आपको बराबर नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन जो भी रिपोर्ट आएगी हम आपको दिखाएंगे। दोस्तों आप वीडियो कहाँ देख रहे हैं, अपनी प्रतिक्रिया बताइएगा। आप हम मिलेंगे किसी और खबर में, आप बने रहे अपने भरोसेमंद चैनल हिंदी दस्तक न्यूज़ पर।